People say, will the bread fall from the sky? Read the Old Testament, the bread did fall from the sky. But how will he meet my needs? Woh meri zaruraten kaise poore karega? Your job is to believe it and speak it. Aapka kaam hai mano aur bolo. His job is to perform it. Uska kaam hai usko pura karna. You do your part. Aap apna kaam karo. God will do his part. Parmeshwar apna kaam karega. Come on, give him some praise. Uski stuti kare. He is almighty God. Woh sarvashaktiman parmeshwar hai. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. So your job is not to figure out. आपका काम पता लगाना नहीं है. Your job is to believe. आपका काम मानना है. Did like some people ask me, do you have like a plan of how things will be? I say, no, I don't have a plan how things will be. I just believe and I just speak, and that does the work. कुछ लोग बोलते हैं कि कोई प्लान है आपके पास कि कैसे किया आपने कैसे होगा. मैं कहता हूं कोई प्लान नहीं है, मैंने माना और बोला. I'm telling you the truth. Even people ask me, they ask, how did it happen? I said, I have no idea how it happened. लोग पूछते हैं कैसे हुआ, मैं कहता हूं कोई अंदाजा नहीं है मुझे कैसे हुआ. That's why it's called grace. इसीलिए इसको अनुग्रह बोलते हैं. And you play no part in God's grace. और परमेश्वर के अनुग्रह में आपका कोई योगदान नहीं होता है. Your part is to believe. आपका काम है मानना. Amen. I was hearing a pastor. मैं एक पास्टर को सुन रहा था. And they made their church building. उन्होंने अपनी चर्च की बिल्डिंग बनाई. And they said. और उन्होंने कहा. Those 3 years in our life were hell. हमारे जिंदगी के वो 3 साल नरक थे. You need to be very careful what you agree with. आपको बहुत ध्यान देने की जरूरत है किस बात से आप सहमत होते हैं. And as this pastor said that, जब वो पास्टर ने वो कहा, I went to my room. मैं अपने कमरे में गया. I said, Father, मैंने कहा पिता, in the name of Jesus, यीशु के नाम में, I believe, मैं मानता हूँ, and I speak, और मैं कहता हूँ, when we will build our church, जब हम अपनी चर्च को बनाएंगे, it will be effortless. वो बिना मेहनत के होगा. Effortless. बिना मेहनत के होगा. Effortless. बिना मेहनत के होगा. Because Jesus said, क्योंकि यीशु ने कहा, let it be done unto you as per your faith. तुम्हारे साथ तुम्हारे विश्वास के अनुसार हो. When I came into full time ministry, a pastor told me, oh, be ready now. God will take you through valley of lack. जब मैं सेवकाई में आया तो एक पास्टर ने कहा ध्यान दो, परमेश्वर तुम्हें उस तराई में उस खाई में ले जाएगा जहां पर आर्थिक तंगी होगी तुमको. So be ready to live in lack. तैयार रहो कमी घटी में जीने के लिए. Does the Bible say that? क्या बाइबल ऐसा कहती है? No. नहीं. So I came home. मैं घर आया. And I said, मैंने कहा, I'm talking to God. मैं प्रभु से बात कर रहा था. I said, Father, मैंने कहा पिता, when I was working for a man, जब मैं एक इंसान के लिए नौकरी करता था, I was getting a nice salary, अच्छी तनख्वाह मिलती, and I never lacked, और मुझे कभी कमी नहीं हुई. And now, मैंने कहा और अब, these people whom you have employed, ये लोग जो आपके लिए काम करते हैं, they are saying, वो कह रहे हैं, you're going to take me through lack, कि आप मुझे कमी में से निकालोगे. And he said, और परमेश्वर, I never said that. मैंने कभी ऐसा नहीं. He said, what does my word say? उसने कहा मेरा वचन क्या कहता है. The Lord is my shepherd, I shall not lack. यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कमी नहीं होगी. Amen. Amen. But do you know? Okay. Yes. All right. So Psalm 23 का स्टिकर लगा के दरवाजे के पीछे कुछ नहीं होगा. But putting a sticker of Psalm 23 on your door will not do anything. This word has to be activated. इस वचन को सक्रिय करना. How will you activate it? कैसे सक्रिय करोगे? How will you activate the Lord is my shepherd, I shall not lack? कैसे सक्रिय करोगे? यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कमी नहीं होगी. I believe it. मैंने मान लिया. And I speak it. और मैं बोला.
When you get up in the morning, जब सुबह उठते हो, say the Lord is my shepherd, I shall not lack. कहो यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कमी नहीं होगी. And as you keep on confessing it again and again, the law of faith comes into motion and you will never lack. और जब आप कहते रहोगे बार बार, तो विश्वास का नियम लागू हो जाएगा और आप कभी कमी में नहीं रहोगे. Amen. We have to learn to say bye bye to so many things. हमें बहुत सी चीजों को bye bye बोलना सीखना है. Say lack. बोलो कमी. Bye bye. Bye bye. I am not talking about L-A-K-H. I'm talking about L-A-C-K. The God will set you free from lack and will bring you into a lot of lack. परमेश्वर आपको कमी घटी में से निकाल कर लाखों में ले आएगा. Amen. Hallelujah. David says, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. I will say of the Lord, the Lord is who you say He is. I said the Lord is who you say He is. मैंने कहा प्रभु वो है जो आप कहते हो कि वो है. Amen. Amen. That's why most of the Sundays we declare this over you that you will live a long life. इसीलिए अधिकतर हर संडे हमें घोषणा करते हैं कि आप एक लंबी जिंदगी जियोगे. Why? It's not motivational things to keep you happy. ये आपको खुश करने के लिए प्रोत्साहन की बात. There is a spiritual law behind it. एक आत्मिक सिद्धांत है इसके पीछे. There is a spiritual law behind it. एक आत्मिक सिद्धांत है इसके पीछे. Amen. Amen. What you sow is what you reap, and in the spirit realm, your words are like seeds. जो आप बोगे वही काटोगे, और आत्मिक दुनिया में आपके वचन बीज हैं. I will say of the Lord, मैं यहोवा के विषय कहूँगा. He is my refuge वो मेरा शरण स्थान and my fortress और मेरा दृढ़गढ़. My God मेरा परमेश्वर. In Him will I trust उस पर मैं भरोसा करूँगा. What do you say of God? क्या कहते हो आप परमेश्वर? ओ प्रभु जी, इतने महीने हो गए आपने हमारे लिए कुछ नहीं किया. Oh Lord, it's been so months, you've done nothing. You will have what you say. आपको वही मिलेगा जो आप कहते हो. प्रभु आप तो हमारी सुनते ही नहीं हो. Lord, you don't even listen to us. Are you hearing what kind of prayers we do? सुन रहे हो कैसी प्रार्थनाएं करते हैं हम? You will have whatsoever you say. जो कुछ आप बोलोगे आपको वही मिलेगा. What are you saying? क्या कह रहे हो? एक बहन मेरे पास आई, बोली पास्टर जी प्रभु मेरी नहीं सुनते, आप प्रार्थना करो आपकी सुनते हैं. मैंने क्यों बहन, गोद ली भी हो तुम? One sister came to me and said, Pastor, the Lord doesn't hear me, he listens to your prayer, so you pray. I said, are you adopted? Wrong believing, गलत विश्वास करना, will make you speak wrong. आपको गलत बुलवाएगा. Right believing, सही विश्वास करना, make you speak right. आपको सही बुलवाएगा. Are you hearing the prophecies? भविष्यवाणियां सुन रहे हो? So much of that is not prophetic, it's pathetic. उसमें से इतना कुछ भविष्यवाणी नहीं है, बेकार की बातें हैं. प्रलय आ जाएगी, ये हो जाएगा, इतने लोग मर जाएंगे. उस समय क्या कहना है आपको? परमेश्वर का वचन बोलो. बोलो प्रभु तेरा वचन कहता है, मेरे बगल में 1,000 मेरे दाहिने ओर 10,000 गिरेंगे, मगर वो मेरे निकट नहीं आएगा. When people say things like that, you declare 1,000 will fall by my side and 10,000 at my right hand, but no evil will come near me.
Amen. We have to become people. Our mouth is filled with the word of God. हमें वो लोग होना जरूरी है जिनके मुंह वचन से भरे हैं. Mouth is filled with the word. हमारे मुंह वचन से. And you meditate on the word day and night. और आप दिन रात वचन पर मनन करते हैं. Can you put Mark 11:23? I want to show you something. Marcus 11:23. Hallelujah. And then we'll pray. और फिर प्रार्थना करें. Okay. Mark 11:23. जो सो रहा है जोर से बोले हालेलुया. प्रभु यीशु मसीह ने कहा ये पीढ़ी सुनते हुए भी नहीं सुनेगी. यीशु मसीह का सबसे बड़ा स्ट्रगल सदूसी और फरीसी नहीं थे. चलो फिर से ट्राई करते हैं. अब सुन लो अच्छे से ठीक है. जो सो रहा है बोलो हालेलुया. सब में हालेलुया बोलना है ना. हम लोग देहरादून में थे. एक पास्टर प्रीच कर रहे थे और वो कहते इतने रेप हो रहे हैं देहरादून में. तब तो एक बंदा पीछे से बोलता थैंक यू जीसस हालेलुया. मैं कह रहा भाई सुन तो लो. तभी यीशु मसीह कहना हुआ जिसके सुनने के कान हैं. हालेलुया. कुछ लोग डर रहे हम नहीं बोल रहे. इससे पहले मैं यहां जाऊं मैं आपको जल्दी से टेस्टिमनी बताता हूं. मैंने कई लोगों को बता दिया. इट इज यू हैव टू बी सो विजिलेंट. अगर आप झूठ के साथ एग्री करोगे वही फल आप खाने लग जाओगे. इफ यू विल एग्री विद अ लाई दैट्स द फ्रूट यू विल ईट. और यीशु मसीह ने क्या कहा मैं तुम्हें सत्य बताऊंगा और सत्य तुम्हें हर एक बंधुआई से आजाद करेगा. एंड जीसस सेड आई विल टेल यू द ट्रुथ एंड द ट्रुथ विल सेट यू फ्री. तो वैसे ही शैतान जो झूठ का पिता है वो आपको झूठ बताता है और झूठ आपको बांध देता है. Similarly, devil who is the father of lies, he tells you a truth, he tells you a lie and he binds you. The level of freedom you experience is directly proportional to the level of truth that you have believed. जितनी स्वतंत्रता आप अनुभव करेंगे वो निर्भर करती है कितना सत्य आपके अंदर है. So, हमारे कुछ फ्रेंड्स हैं वो ऑस्ट्रेलिया से आए. Some friends came from Australia. और उन्होंने कहा कि कॉर्पोरेट में एक हम लोग एक टेस्ट करते हैं उसको कुछ डीएनए टेस्ट कहते हैं. वैसा वो खून वाला डीएनए नहीं वो पर्सनालिटी वाला डीएनए. वी डू अ पर्सनालिटी टेस्ट इन द कॉर्पोरेट. और उन्होंने कहा कि हम आपका टेस्ट करेंगे जो एक टेस्ट $1,000 का था. एंड दे सेड वी विल डू अ टेस्ट व्हिच इज $1,000. और उन्होंने सारे जो सीनियर लीडरशिप है उसके लिए वो किया. एंड दे डिड दैट टेस्ट फॉर ऑल कि आप चर्च को अच्छे से फंक्शन कर सकते हैं. सो दैट यू कैन मेक द चर्च फंक्शन प्रॉपर्ली. So result आया. The results came. और मेरा result आया कि मैं 99% creative और 1% detail हूँ. And the results came out and I was 99% on creativity and 1% on detail. तो उन्होंने बुलाया मुझको और मोनू को और उन्होंने कहा ये तो सब भूल जाएंगे. So they called the pastor and the pastor Monica and said he will forget everything. ये 1% detail है. He is 1% on detail. So इनको कुछ detail याद नहीं रहेगी. He will not remember any details. तो आप बिल भरा करो आप सब चीजें करा करो. यू शुड पे द बिल्स यू शुड डू ऑल दोस थिंग्स. तो मैंने वो सुना. आई हर्ड दैट. और मैंने विश्वास कर लिया. एंड आई बिलीव्ड इट. और मैं जाके सबको बता रहा हूं. एंड आई एम टेलिंग एवरीबॉडी. अरे मैं 1% डिटेल. मैं भूल जाऊं तो कोई दिक्कत नहीं. इफ आई फॉरगेट नो प्रॉब्लम्स. ओके. अरे मैं 1% डिटेल ठीक है. मैं भूल जाता हूं कई बार. इफ आई फॉरगेट इट्स ओके. इफ यू बिलीव एंड यू स्पीक. अगर आपने मान लिया और बोल दिया. एंड यू कीप डूइंग दैट. और ऐसा करते रहे. एंड आई केप्ट डूइंग दैट. और मैं ऐसा करता रहा. आफ्टर सम टाइम. कुछ समय बाद.
I started to forget everything. मैं सब कुछ भूलने लग गया. My wallet, my keys. Wallet कहाँ है? चाबी कहाँ है? It was like. ऐसा था. मुझे ऐसा लगने लगा मेरे साथ क्या हो रहा है, मैं सब चीजें भूल रहा हूँ. I felt like what is happening to me? I'm forgetting everything. Until the Holy Spirit had to rebuke me. जब तक पवित्र आत्मा ने मुझे डांट नहीं लगाई. And the Lord said. और प्रभु ने कहा. Did I say in my word that you're 1% detail? क्या मैंने अपने वचन में ये कहा था कि तुम 1% detail हो? Many times we keep the opinions of experts above the word of God. कई बार हम विशेषज्ञों की बातों को परमेश्वर के वचन से ऊपर रख देते हैं. And that time I repented. और मैंने माफी मांगी प्रभु से. He said, "My word says the memory of righteous is blessed." उसने कहा मेरा वचन कहता है धर्मी जन की जो यादगार है वो आशीषित है. The memory of righteous is blessed. धर्मी जन की यादगार आशीषित है. And I said, Lord, I renounce this lie. मैंने कहा प्रभु मैं इस झूठ को अपने जीवन से हटाता हूँ. I agree with your word. मैं आपके वचन से सहमत हो जाता हूँ. My memory is blessed. मेरी याददाश्त आशीषित है. And I am 100% creative. And I am what? 100%? You know the Lord has good sense of humor. तेरे का बहुत अच्छा मजाक. Amen. And from that time, और उस समय से, I became vigilant. If somebody is saying something and it's a lie, I say I will not agree with it. मैं ध्यान देने लगा अगर कोई कुछ ऐसा कहता है जो झूठ है मैं उसके साथ सहमत नहीं होता. Do you know we are in the capital city doing a persecution free ministry? आप जानते हो हम इस देश की राजधानी में हैं बिना सताव की सेवकाई कर रहे हैं. The only persecution is from Christians, but rest, it's all fine. एकमात्र सताव जो आता है मसीहों से आता है, बाकी सब ठीक है. You will eat the fruit of your lips. आप अपने होठों के फल खाओगे. You'll eat the fruit of your lips. अपने होठों के फलों को आप खाओगे. Amen. Okay, let's go here. Jesus is saying, "For surely I say to you, यीशु कह रहे हैं मैं तुमसे सच कहता हूँ. Whoever says to this mountain, जो कोई इस पहाड़ से कहे, be removed, तू उखड़ जा, and be cast into the sea, और समुद्र में जा पड़, and does not doubt in his heart, और अपने मन में संदेह ना करे, but believes that those things he says will be done, वरन प्रतिति करे कि जो वो कहता है, he will have. वो हो जाएगा. Whatever he says. तो उसके लिए जो वो कहता है वही होगा. He will have. उस whatever he says. जो कुछ वो कहता है उसके लिए वही होगा. He will have. जो कुछ वो कहता है. Whatever he says. उसके लिए वही होगा. He will have. उसके लिए वही होगा. Whatever he says. जो कुछ वो कहता है.